हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका माय फार्मा टिप्स यूट्यूब चैनल पर। आज हम मैकबेरी जूनियर सिरप के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले हैं। यह सिरप कैसे काम करता है, कहाँ इस्तेमाल होता है, इसके क्या क्या साइड इफेक्ट है, इसका डोज हमें कितना लेना चाहिए। इस सिरप से जुड़े सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। मैकलेट्स कंपनी का ये सिरप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर मात्र 65 रुपये में मिल जाएगा। मैकबेरी जूनियर सिरप में लियोसाल्बुटामॉल सल्फेट 0.5 mg, एम्ब्रोक्सिल HCl 15 mg, गाइफेंसिन 50 mg ये कंटेन है। लियोसाल्बुटामॉल कंटेन का उपयोग अस्थमा और कॉर्निक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर के ट्रीटमेंट में किया जाता है। एम्ब्रोक्सिल का इस्तेमाल खांसी के ट्रीटमेंट के लिए किया जाता है। गाइफेंसिन का इस्तेमाल बलगम वाली खांसी के लिए किया जाता है। आइए दोस्तों, इस सिरप के यूजेस देखते हैं, ये किन किन समस्याओं में यूज़ होता है। इसे अस्थमा, दमा, खांसी, बलगम वाली खांसी, गले में दर्द, श्वसन नलिका में कसा, छाती में कफ होना, इन समस्याओं में डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। डोज आप अपनी समस्या बताकर इसका डोज अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से पूछ लें। 2 से 5 साल के बच्चे 5 ml दिन में 2 बार ये डोज ले सकते हैं। 5 से 12 साल के बच्चे 10 ml दिन में 2 बार ये डोज ले सकते हैं। इसे हमेशा डॉक्टर की सलाह और डॉक्टर की निगरानी में ही लेना चाहिए। साइड इफेक्ट, इसके इस्तेमाल से आपको साइड इफेक्ट हो सकते हैं, पर ये साइड इफेक्ट आपको हमेशा महसूस नहीं होंगे। यदि बताए गए साइड इफेक्ट महसूस हो तो आप अपने डॉक्टर से परामर्श लें। इसके इस्तेमाल से आपको दस्त, अपचन, उल्टी, खुजली, सिर दर्द, ये कुछ कॉमन साइड इफेक्ट हो सकते हैं। ड्रग इंट्रैक्शन ऑफ मैकबेरी जूनियर सिरप, ड्रग इंट्रैक्शन से इस सिरप के साइड इफेक्ट बढ़ भी सकते हैं या फिर इसका प्रभाव भी कम हो सकता है। इसलिए आगे बताए ड्रगों के साथ इस सिरप का यूज़ न करें। इसे सोलाटॉल, टाइमिलॉल इन ड्रगों के साथ यूज़ न करें। प्रिकॉशन, इसे यूज़ करते समय सावधानियाँ, इसे डॉक्टर की सलाह से लें। इसे यूज़ करने से पहले अच्छी तरह से शेक करें और बाद में ही यूज़ करें। अगर आप पहले से ही कोई अन्य खांसी की सिरप ले रहे हो तो इसकी सूचना अपने डॉक्टर को दें, क्योंकि इस वजह से इस सिरप का ओवरडोज आपको नहीं होगा। अगर आपको इस सिरप में मौजूद किसी कंटेंट से एलर्जी है तब आप इस सिरप का यूज़ ना करें। अति संवेदनशीलता से पीड़ित बच्चे इस सिरप का यूज़ ना करें। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो में से हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और माय फार्मा टिप्स यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।